So once again, good morning, friends. We are into this almost last part of the unit hydrograph, its application, its uses. S hydrograph or S curve we have discussed. It is produced by the continuous effective rainfall at a constant rate for indefinite period. Continuous. It's a continuous effective rainfall of say d hours. And due to this continuous rainfall of d hours, the unit hydrograph produced is d hours unit hydrograph. As if this rainfall is occurring continuously after every d hours, consecutive rainfall, then whatever a hydrograph or runoff we get, that hydrograph or runoff is called as the S curve. It is a continuous rising curve in the form of letter S till the equilibrium is reached, where it will represent a constant rate of continuous effective rainfall. If we say it as R0 centimeter per hour, okay, this is very important. Rainfall intensity is R0 centimeter per hour, which is equal to 1 by d centimeters per hour. Okay, concentrate on that. Why 1 by d? D is the duration of the rainfall. And during this duration of the rainfall quantity is 1 centimeter. Why the rainfall quantity is 1 centimeter? Because the runoff is 1 centimeter. Because the runoff hydrograph is unit hydrograph. So therefore, the runoff is 1 centimeter, direct runoff. And this direct runoff is the result of the effective rainfall. This is the effective rainfall, and this effective rainfall has again got the duration of the d, but this rainfall is 1 centimeter. So 1 centimeter of the rain falls in d duration, d hours, then what will be the rainfall intensity? 1 divided by d. Okay, that rainfall intensity is denoted by R0. Okay, so R0 is equal to 1 by d centimeters per hour. We have seen that at the time of equilibrium, the S curve attains or the represent a runoff discharge, constant runoff discharge at equilibrium. It is given by this formula. You can find out this equilibrium discharge Q0 is equal to A, that is catchment area in hectares, multiplied by 100, multiplied by 100. This formula you can mug. R0 is the rainfall intensity, which is equal to 1 by d centimeters per hour. Okay. D is the rainfall duration, so R0 is equal to 1 by d centimeters per hour, or this formula can be shortened as A into R0 upon 36 Qmax. But here A is in hectares. If this A is in square kilometers, then this same formula can be rearranged as 2.778 A into R0 again Qmax. Okay. So the discharge at the equilibrium is given by the two format. In one format, the area is in hectares, and in another format, the area is in square kilometers. Okay, you know that 10,000 of these meter square is 1 hectare, or 1 kilometer is equal to 1,000 meters. So you can convert mathematically these two things. But this formula is very important. Now, how to construct the S curve? The S hydrograph is constructed by adding together number of the unit hydrographs of unit time duration T0. Okay, capital T0 hereafter we'll be using as a duration of the unit hydrograph, capital T0, spaced at a time duration of the T0. Means the as if the rainfall of 1 by d centimeters per hour intensity is constantly occurring. As if the rainfall is constantly occurring or the precipitation is constantly occurring, which has got the rainfall intensity of 1 by d centimeters per hour, then the runoff, that is the runoff hydrograph that we will get, will be like this S curve, and therefore it is called as the summation curve. Okay. Now, how to find out that we will see. There is one sample example I'll be telling you. Construct the S curve
of T0 is equal to 6 hours. Okay, column 1 is the time. It is the time base of the hydrograph. Time interval, you can say. 0, 3, 3 hours, it appears, is the time interval. 3, 0 to 3, 3 to 6, 6 to 9, to 12, 15, 18, 21, 27, 30, almost 3 hours. The catchment area is 311 square kilometers. Okay, the catchment area is 311 square meters. Now, how to produce? As I have told you earlier, the time base of the hydrograph, unit hydrograph, is 42 hours. The duration of the rainfall is 6 hours, capital T0. Okay. The ordinates of the unit hydrograph are given here. Now, what I have told you earlier, the number of unit hydrographs required to produce the summation hydrograph is equal to the duration of the time base of the runoff hydrograph, unit runoff hydrograph, 42, divided by 6, that is the duration of the rainfall excess, which produces the 1 centimeter of the rainfall or 1 centimeter of the runoff. So 42 divided by 6 is equal to 7. So we will require 7 numbers of the unit hydrographs to get the S curve or the summation hydrograph. Only what, how these 7 numbers are to be arranged? They are to be arranged as if after completion of the first rainfall of 6 hours, the next rainfall is occurring, and due to this rainfall, the next runoff is occurring. Okay, so in this way, consecutively, the first, second, third, fourth, fifth, sixth, and seventh, these are arranged. Means what? This is the ordinates of the first unit hydrograph. That is the effect of the first rainfall for the 6 hours. That these are the runoffs or the discharges into the stream. But these discharges will give 1 centimeter of the runoff. So after 6 hours, the second rainfall starts. It is assumed in the definition of the S hydrograph that S hydrograph is the result of the summation of the runoffs or summation of the hydrograph ordinates, as if that rainfall is occurring successively. So after 6 hours, we will arrange these ordinates in this way, but up to 42 hours. So 42 hours means after 6 hours. So this is the 0, 9, 20, 35. All these ordinates are arranged in this way. And the 36th hours ordinate, 6, will come at the end. Okay, because 6 hours are now eliminated from this. Next, third runoff hydrograph is again arranged after 6 hours of the second hydrograph. Okay, so means from the first it will be 12 hours. Again, the runoff ordinates are arranged in this way. Similarly, same, only now the 12, that is the remaining 12 hours after 30 will be eliminated. So up to 12, the ordinates will be written here. Okay, this is the one way of finding the ordinates of S hydrograph. The second and alternate arrangement I will be explaining, but this is the fundamental. If you don't remember the second one, you can find out the ordinates of the summation hydrograph this way. Okay, this is the very basic method. So first runoff, second runoff, third runoff, fourth, fifth, sixth, and seventh, they are arranged in this way. And the last one, that is the seventh runoff, due to the seventh rainfall, we'll have only last three ordinates, that is the, or the first three ordinates after deleting every 6 hours. So it will have only 0, 9, and 20. Okay, it is very simple how to construct the S hydrograph.
and this is the summation hydrograph. Now you have to sum all the ordinates, means all the horizontal rows from the column number 2 to 8 are to be added. So first is 0, second is 9, third is 20, fourth is 35 plus 9, that is 44. Fifth is 49 plus 20, that is 69. The next is 43 plus 35, which is 78 plus 9, that is 87. Okay, 78 plus 9, 87. In this way, all these ordinates are found out. Write down in your notebook how these ordinates are found out. All these are added. And friends, you will look at last three values of the summation hydrograph. These are constant values. 144, 144, 144. So which are these values? These are the values of the equilibrium discharge Q. These are the values of equilibrium discharge Q. ठीक है, मुझे लगता सबके ध्यान में आया है कि हमने summation hydrograph कैसे prepare किया है. So we can find out this equilibrium discharge by that formula we have, that Q0 is equal to 2.778 into area into R0. R0 is constant rate of the continuous rainfall, 1/T0. 6 hours is the rainfall duration. So 1/6 centimeters per hour is the rainfall intensity of that unit hydrograph. So that value of R0, A is the catchment area in square kilometers, 311 square kilometers. Okay. The another second formula we are using, 2.778 into A into R0. If we put all these values, 2.778 into 311 divided by 66, divided by 6, then the value comes as 144 cumex. So this is the equilibrium discharge value. Again, we have found out the 144. So these two values are tallying. So this shows that we are moving into the correct direction. Okay. If sometimes this value is very near to these values. Okay. If sometimes, unfortunately, 144 ki jagah yahan pe 143, 145, फिर से 144 ऐसा कुछ आता है, तो इसका मतलब है आपके कैलकुलेशन में कोई मिस्टेक नहीं है. देयर इज सम हंटिंग ऑफ द एस हाइड्रोग्राफ इज देयर, मींस द यूनिट हाइड्रोग्राफ वैल्यूज, दे आर व्हाइल कैलकुलेटिंग दिस और व्हाइल फाइंडिंग दिस यूनिट हाइड्रोग्राफ वैल्यूज, देयर इज सर्टन प्रॉब्लम और देयर इज सर्टन डिफिकल्टी इन गेटिंग दिस वैल्यूज. So nothing to worry in that case. So I think the first method, everybody of you have understood. Now friends, we will find the second and the alternative method, which is a very simple method again. The first method is the basic method. Okay. The second method is a shortcut method. But the second method needs more practice. The first method needs also needs the practice, but again you the rearrangement and all these things are very systematic and simple. But for the second method you have to do the practice again and again. Okay, so the second method to find out the ordinates of the S hydrograph, again the column number 1 is the serial numbers, the column number 2 is the ordinates or the ordinates on x-axis, that is the duration of the runoff, okay, or the base duration of the runoff, direct runoff of the unit hydrograph. So these are the durations of the unit hydrograph runoff. Again, the first column is the third column is the same, that is the ordinates of the unit hydrograph. Okay, up to third I think the very simple. What you have to do in exam or while solving, draw two more columns, that is the offset ordinate column and last is the ordinate of S hydrograph, which has got the rainfall intensity of 1.6 centimeters per hour. Okay, now what you have to do, first you have to, as the offset is of the 6 hours, okay, because the second runoff will occur after 6 hours. So you, the fourth column will start from the 6 hours. ठीक है, ये यदि 4 hours रहता,
या 3 आवर्स रहता तो आप 3 आवर्स के बाद में करते थे रेनफॉल ड्यूरेशन. ओके, यूनिट हाइड्रोग्राफ ड्यूरेशन यदि 3 आवर्स रहता तो यू कुड हैव स्टार्टेड फ्रॉम 3 आवर्स. इफ द यूनिट हाइड्रोग्राफ ड्यूरेशन इज 9 आवर्स तो यू कुड हैव स्टार्टेड आफ्टर द 9 आवर्स. ठीक है, तो यहाँ पे 6 आवर्स है तो हम ये 6 आवर्स के बाद में चालू करेंगे इसको लिखना. तो पहले दो तो हम पहले डैश डैश कर डालेंगे, कोई हमारा कंफ्यूजन ना हो, कैलकुलेशन में मिस्टेक ना हो इसलिए. ठीक है, नाउ द यू हैव अंडरस्टूड दैट यू हैव टू कंस्ट्रक्ट द 5 कॉलम्स. यू हैव टू राइट डाउन द वैल्यूज इन द फर्स्ट 3 कॉलम्स. ओके, नाउ आई विल टेल यू द प्रोसेस फॉर द नेक्स्ट 4 and 5 कॉलम. एंड नेक्स्ट यू हैव टू राइट डाउन द ऑफसेट अप टू ऑफसेट आवर्स द डैश डैश 2 वैल्यूज so that you will not confuse in writing any values here. Now what you have to do, you have to sum the first two rows of 3 and 4. So as it is dash or zero here and it is zero here, so the fifth column's first two rows will be 0 and 9. Okay, the next step is, everybody understand very carefully, that the next step is you have to move to the column number 5. Okay, and this column number 5, first 2 values will be summation of the rows of 3 and 4 column, which will be 0 and 9. Okay, after writing these 2 values, what you have to do, you have to shift these values in the first row to the offset value. मींस ये 0 आपको ये 6 आवर्स के अगेंस्ट लिखना है और ये जो 9 है ये 9 आपको 9 आवर्स के आगे में लिखना है. ये 9 क्यूमेक्स का जो डिस्चार्ज है यू हैव टू राइट डाउन इनटू द नेक्स्ट आवर. ओके, आई विल रिपीट इट अगेन, कॉन्सेंट्रेट हियर. व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू द फर्स्ट 2 वैल्यूज यू हैव रिटन फ्रॉम एज आई हैव टोल्ड यू. These 2 values are to be taken at the offset column 6 hours, column number 4. Against 6 hours, you have to write down 0, and against 9 hours, you have to write down the 9 cumex. Okay. While solving, you don't have these values, nor you have the after 0 and 9. इसके नीचे आपके सब कॉलम खाली है, रिका में है. ठीक है. अब आपने ये 0 और 9 लिखा, अब आगे में क्या करना है, ये 20 यहाँ पे जो अभी 6 आवर्स के अगेंस्ट में 20 है, सो 20 + 0 इज इक्वल टू 20. ओके, व्हाट द थर्ड नेक्स्ट स्टेप विल बी, यू हैव टू राइट डाउन दीज वैल्यूज, डैश 20 + 0 इज इक्वल टू 20. ओके, 35 + 9 इज इक्वल टू 44. ठीक है, तो ये आपके 2 वैल्यू अभी फिर से आ गए, 20 और 44. कैसे आए, कॉलम में कहीं तो भी लिख के रख दीजिए, आपके नोटबुक होगा या कहीं तो भी, या अभी भी आपके आंखों के सामने ये दिख रहा है, अगले भी 2-3 स्लाइड में दिखेगा, तब तक क्या आप लिखते जाइए. 0 + 20 इज इक्वल टू 20 एंड 35 + 9 इज इक्वल टू 44. इसके पहले हमने जो स्टेप किया था अभी वो ही करना है. अभी ये जो 20 है, क्योंकि अभी नेक्स्ट जो रो है, क्योंकि 0 और 9 के नीचे के सब रो हमारे अभी खाली है. ठीक है, तो हमने क्या किया, ये 20 अभी इधर नीचे में ले लिया, 29 के नीचे. ठीक है, और ये 44 जो है ये 20 के नीचे लिखा. ठीक है, यानी अभी हमारे पास में कॉलम नंबर 4 में 0, 9, 20 और 24 हो गए. ये 0, 9 का काम खत्म हो गया. अभी क्या है, 20 और 44 बचे है, और नीचे का तो पूरा एम्प्टी है. अब फिर से हम वही रिपीट करेंगे, 49 + 20. ओके, 49 + 20 इज इक्वल टू 69. 48 + 44. ओके, 43, सॉरी, थर्ड इज 43. सो 43 + 44 इज इक्वल टू 87. ओके, सो नाउ इन दिस कॉलम अप टू 87 यू हैव गॉट द ऑर्डिनेट्स. बिलो 87 ऑल द कॉलम इज एम्प्टी. अगेन रिपीट द फर्स्ट टू स्टेप्स, रिपीट द स्टेप्स टेकन इन द फर्स्ट टू, दैट इज टेक दिस 44 टू दिस, वी हैव टेकन अर्लियर, सो देयरफॉर व्हाट वी हैव रीच्ड 69 एंड 87. अब ये 69 फिर से नीचे में लेंगे 44 के नीचे में,
तो 69 को यहाँ खींच लेते हैं नीचे में, और 87 को फिर से यहाँ 69 के नीचे लेते हैं, और फिर से 35 प्लस 69 104, 28 प्लस 87 115, ठीक है। सो इन दिस वे ऑल द स्टेप्स आर रिपीटेड, सिर्फ कब तक, ये 42 आवर्स तक के, ये 42 आवर तक के हमें ये स्टेप रिपीट करना है। और हमें फिर से ध्यान में आएगा कि आखिरी के तीन वैल्यूज जो है वो कॉन्स्टेंट आ रहा है 144, ठीक है। मुझे लगता है सबके ध्यान में आ गया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट लेकिन बहुत सिंपल मेथड है, इससे आपको फास्ट में एस हाइड्रोग्राफ के ऑर्डिनेट मिल जाते हैं, ठीक है। इन दिस वे ऑल दीज ऑर्डिनेट्स आर फाउंड आउट, सो यू हैव रिड्यूस, वो आपको दूसरा कॉलम तीसरा कॉलम यानी 7 बार ये एस हाइड्रोग्राफ के ऑर्डिनेट लिखने की तकलीफ आपकी बच गई, ठीक है। लेकिन आपको वो इजी लगता है तो वो भी आप यूज कर सकते हैं, और यदि आपको ये इजी लगता है तो आप ये यूज कर सकते हैं, है ठीक है। इसमें शॉर्टकट है, लेकिन सिर्फ आपको केयर हर वक्त लेना है। एक तो ऑफसेट बराबर छोड़ना है 6 आवर्स का, दैट इज द ड्यूरेशन ऑफ द यूनिट हाइड्रोग्राफ जो अवेलेबल है उसका, कैपिटल T0, उसके ऑफसेट पे पहले दो वैल्यू लिखना है जो हॉरिजॉन्टल लेने के बाद में, फिर सम करना है पहले दो की और यहाँ के वैल्यूज की, और फिर वो सम को फिर से नीचे कैरी करना है, एंड यू हैव टू रिपीट द प्रोसेस, ओके। द प्रोसेस इज वेरी मैकेनिकल, एंड इफ यू प्रैक्टिस इट अगेन एंड अगेन यू विल डेफिनेटली मास्टर द प्रोसेस, ठीक है। तो यही मैंने आपको जो बताया था वही ये आगे के प्रोसेस में बोला है कि ये सम करना है 20 प्लस 0 वगैरह, और 35 प्लस 9 44, इन दिस वे द रिमेनिंग स्टेप्स आर शोन हियर, एंड इन दिस वे वी गेट दी एस हाइड्रोग्राफ, ठीक है। ये फाइनल एस हाइड्रोग्राफ ऐसा हमें मिलेगा, दिस एस हाइड्रोग्राफ हैज गॉट द रेनफॉल इंटेंसिटी ऑफ 1.6 सेंटीमीटर पर आवर, ठीक है। सो आप इसका यूज करके इन एग्जामिनेशन यू मे बी गिवन दी ऑर्डिनेट्स ऑफ द यूनिट हाइड्रोग्राफ, यू मे बी गिवन दी कैचमेंट एरिया, ठीक है। ये दोनों पे से आपको एस हाइड्रोग्राफ बनाना है, एस हाइड्रोग्राफ के ऑर्डिनेट आपको प्रोड्यूस करना है, और फिर उसका उपयोग करके यू हैव बीन आस्क्ड टू फाइंड आउट दी हाइड्रोग्राफ ऑफ डिफरेंट यूनिट ड्यूरेशन ऑफ स्मॉल T0, ठीक है। कैपिटल T0 इज द यूनिट ड्यूरेशन और द ड्यूरेशन ऑफ द यूनिट हाइड्रोग्राफ व्हिच हैज बीन गिवन टू अस टू फाइंड आउट द यूनिट हाइड्रोग्राफ ऑफ डिफरेंट ड्यूरेशन T0 व्हिच मे बी इन मल्टीपल ऑफ कैपिटल T0 और व्हिच मे नॉट बी इन मल्टीपल ऑफ कैपिटल T0, व्हिच मे बी दिस स्मॉल T0 इज ग्रेटर देन T0 और विच मे बी स्मॉल T0 मे बी स्मॉलर देन T0, तो ऐसे इसमें हम क्या करेंगे, ठीक है। अभी नेक्स्ट इसमें जाते हैं, सो द फ्रेंड्स वी आर कमिंग इनटू द नेक्स्ट पार्ट, वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट। फॉर दिस द एस हाइड्रोग्राफ डिस्क्राइब मेथड मे बी यूज, पहले क्या किया हमने, फ्रॉम द गिवन यूनिट हाइड्रोग्राफ वी हैव प्रिपेयर्ड द एस कर्व विच विल हैव ए 1/T0 सेंटीमीटर पर आवर रेनफॉल इंटेंसिटी, और T0 इज द ड्यूरेशन ऑफ द यूनिट हाइड्रोग्राफ फ्रॉम विच वी हैव प्रोड्यूस द एस कर्व। एस कर्व विल रिप्रेजेंट ए कॉन्स्टेंट इफेक्टिव रेनफॉल ऑफ 1/T0 सेंटीमीटर पर आवर, ओके। नाउ ऑन द नेक्स्ट पेज वी विल मूव आफ्टर दिस, आफ्टर यहां तक के अभी हमने पढ़ लिया समझ लिया, एन ऑफसेट कर्व इज देन ड्रॉन। इसके बाद में क्या करना है कि एस हाइड्रोग्राफ प्लॉट करने के बाद में जो हम आगे के स्केच में देखेंगे, आगे के फिगर में एस हाइड्रोग्राफ हमने बनाया, एस हाइड्रोग्राफ बनाया, एस हाइड्रोग्राफ के हमने ऑर्डिनेट्स या डिस्चार्ज वैल्यू प्राप्त किए, प्रोड्यूस किए, बनाया। उसके बाद में आगे का कॉलम जो रहेगा, अभी अभी अपन ने वो अल्टरनेट मेथड में या उसके पहले के मेथड में लास्ट कॉलम जो था, दैट लास्ट कॉलम वाज द ऑर्डिनेट्स ऑफ द एस हाइड्रोग्राफ, अब उसके आगे का कॉलम कौन सा रहेगा, एन ऑफसेट कर्व। उसके आगे में क्या करेंगे हम कि ये जो स्मॉल T0 है जी, जो स्मॉल T0 यानी इज द ड्यूरेशन ऑफ द यूनिट हाइड्रोग्राफ
विच इज रिक्वायर्ड टू बी फाउंड आउट। तो ये स्मॉल टी जीरो जो ड्यूरेशन है, ये ड्यूरेशन का ऑफसेट देके, अभी तक के ऑफसेट आपके ध्यान में आ गया होगा, तो ये स्मॉल टी जीरो का ऑफसेट देके, ये जो एस कर्व के हमने ऑर्डिनेट अभी वी हैव गेन्ड, वी हैव कैलकुलेटेड, वो ऑर्डिनेट फिर से लिखने हैं, ठीक है। तो यानी क्या होगा, एन ऑफसेट कर्व इज ड्रॉन बाय एडवांसिंग और ऑफसेटिंग द पोजिशन ऑफ ओरिजिनल एस कर्व फॉर ए पीरियड इक्वल टू डिजायर्ड यूनिट पीरियड स्मॉल टी जीरो, है ना। आगे आपके ध्यान में अभी कि आखिरी के कॉलम में हमें एस कर्व के ऑर्डिनेट आ गए, एस कर्व उसके नेक्स्ट कॉलम में हमें वही एस कर्व के ऑर्डिनेट लिखना है, सिर्फ टाइम ऑफसेट क्या रहेगा, कितने समय के बाद में वो ऑर्डिनेट चालू होंगे, ये स्मॉल टी जीरो के, यानी समझो ये हमारे पास में कैपिटल टी जीरो 6 आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ है, ठीक है। वी हैव द 6 आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ दैट हैज बीन गिवन, देन वी हैव फाउंड आउट द एस कर्व यूजिंग द 6 आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ ऑर्डिनेट्स, एंड नाउ वी हैव बीन आस्क्ड टू प्रिपेयर ए यूनिट हाइड्रोग्राफ, ये यूनिट हाइड्रोग्राफ ऑफ 3 आवर्स ड्यूरेशन। सो 6 आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ से हमें 3 आवर्स का यूनिट हाइड्रोग्राफ बनाना है, तो हमने क्या किया कि पहले तो एस कर्व के ऑर्डिनेट गेन कर लिए, कैलकुलेट किए, और उसके अगले कॉलम में टी टी 3 आवर्स का चाहिए, तो 3 आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ 3 आवर्स का ऑफसेट देके यही एस कर्व के ऑर्डिनेट लिख दिए, ठीक है। यहाँ पे हमने एस कर्व ड्रॉन लिखा है, तो ड्रॉ करने को हमें थोड़ी समय है, तो हमको तो कैलकुलेट करना है, तो उसके अगले कॉलम में हम एस कर्व के ऑर्डिनेट लिखेंगे विद द ओवरलैप और विद द ऑफसेट ऑफ द टी स्मॉल टी जीरो, ठीक है। अभी मैंने बताया 3 आवर्स, और फिर क्या करना है कि दोनों जो ऑर्डिनेट है, यानी एस कर्व के ऑर्डिनेट और ऑफसेट दिए हुए ऑर्डिनेट, दोनों का डिफरेंस निकालना है, ठीक है। वो डिफरेंस को बोलेंगे डेल्टा वाई, अगले कॉलम में नेक्स्ट कॉलम विल बी द डिफरेंस ऑफ द ऑर्डिनेट ऑफ एस कर्व एंड द ऑर्डिनेट ऑफ द एस ऑफसेटेड एस कर्व, ठीक है। सो वो दैट डिफरेंस इन एवरी कॉलम विल बी डेल्टा वाई, ओके, दैट डेल्टा वाई डिवाइडेड बाय स्मॉल आर कैपिटल आर जीरो दैट इज 1/ कैपिटल टी जीरो एंड टी जीरो, these values will give the ordinate of the required unit hydrograph, ठीक है। सबके ध्यान में आ गया होगा, डेल्टा y is the difference of the two ordinates of s hydrograph as well as the offsetted s hydrograph divided by r0 that is 1/ capital t0 rainfall intensity of the unit hydrograph given that is 1/ capital t0 and small t0 that is the required unit hydrograph durations duration in hour. So delta y, that is delta y will be in qmax, so qmax divided by this duration in hours, we will get the ordinates of the, kyunki t0 ke hour to cancel ho jayenge, to jo aayega wo qmax mein value aayegi, wo aayegi ordinates of the required unit hydrograph duration, theek hai। तो मुझे लगता है सबके ध्यान में ये प्रोसीजर आ गई है, वी विल सी वन न्यूमेरिकल हियर, ओके। सो फ्रेंड्स, वी हैव बीन आस्क्ड दैट डेरिवेशन ऑफ ए यूनिट हाइड्रोग्राफ ऑफ 3 आवर्स, स्मॉल टी जीरो इज 3 आवर्स, ओके, एंड द गिवन यूनिट हाइड्रोग्राफ हैज गॉट द ड्यूरेशन ऑफ द 6 आवर्स, सो कैपिटल टी जीरो इज इक्वल टू 6 आवर्स, ओके। मीन्स जो यूनिट हाइड्रोग्राफ दिया है उसका ड्यूरेशन है रेनफॉल एक्सेस का 6 आवर्स, और हमें जो यूनिट हाइड्रोग्राफ बनाना है उसका रेनफॉल एक्सेस का ड्यूरेशन है 3 आवर्स, यानी इससे कम है, ठीक है। हमने क्या पढ़ा था कि एस हाइड्रोग्राफ का यूज करके हम किसी भी ड्यूरेशन का यूनिट हाइड्रोग्राफ बना सकते हैं, मे बी लेसर ड्यूरेशन, मे बी इन फ्रैक्शनल मल्टीप्लीकेशन, यानी हमारे पास में 6 आवर्स का दिया है तो हम 7 आवर का भी बना सकते हैं, हम 6.5 आवर का भी बना सकते हैं, मे बी हम 9 आवर का भी बना सकते हैं। सिर्फ हमें क्या करना है कि जो आवर का डिफरेंस है, जैसे 6 आवर्स से 9 आवर्स करना है, तो वो उतने आवर का सिर्फ ऑफसेट देना है यहाँ पे, ठीक है।
जैसे अभी 3 आवर्स का हमें पूछा है, तो पहले तो हम क्या करेंगे कि ऑर्डिनेट्स ऑफ द यूनिट हाइड्रोग्राफ लिख लेंगे, ठीक है, जो ऑल्टरनेट मेथड यूज कर रहे हैं हम यहाँ पे जो एस कर्व फाइंड करने की। सो वी हैव रिटन द ऑर्डिनेट्स ऑफ द यूनिट हाइड्रोग्राफ, टाइम इज गिवन टू अस, देन ऑफसेट ऑर्डिनेट। अब ये कॉलम में पहले दो तो हम डैश लिख डालेंगे क्योंकि हमारे यूनिट हाइड्रोग्राफ का ड्यूरेशन है 6 आवर्स, तो 6 आवर्स के ऑफसेट से हम अपने ऑर्डिनेट लिखना चालू करेंगे 6 आवर्स से, ठीक है। इसलिए पहले 0 और 3 आवर्स पे हम डैश डैश कर देंगे। अब इसकी और इसकी टोटल किया है तो ये 0 आया, ये 9 आया, ठीक है। ये फिर से 0 को इधर लिख दिया, ये 9 को इधर लिख दिया, 20 प्लस 0 20, 35 प्लस 9 44, वही न्यूमेरिकल है जो अभी हमने सॉल्व किया था जिसमें एस कर्व के ऑर्डिनेट निकाला था और ये 144 हमको आया था। सिर्फ उस इधर हमने ऑल्टरनेट मेथड को यहाँ पे यूज किया है एंड वी हैव फाउंड आउट द ऑर्डिनेट ऑफ द एस कर्व। ओके, एवरीबडी ऑफ यू मस्ट हैव अंडरस्टूड आई थिंक दिस मेथड ऑफ फाइंडिंग द एस कर्व ऑर्डिनेट। अब क्या है कि हमें ये एस कर्व जिसका रेनफॉल यूनिट हाइड्रोग्राफ का रेनफॉल ड्यूरेशन 6 आवर्स है, इस पर से हमें ऐसा यूनिट हाइड्रोग्राफ चाहिए कि जिसका रेनफॉल एक्सेस का ड्यूरेशन 3 आवर्स है, या इन अनदर वर्ड्स वी वांट ए यूनिट हाइड्रोग्राफ ऑफ 3 आवर्स और 3 आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ, ठीक है। उसका नामांकन क्या होगा, 3 आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ, और हमें दिया कौन सा है, 6 आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ। तो आप क्या करेंगे, ये जो एस कर के ऑर्डिनेट है इसको 3 आवर्स से हम ऑफसेट देंगे, जैसे 0 और 3, तो हमने क्या किया, 3 आवर्स से यही ऑर्डिनेट फिर से लिख दिया, जैसे 0 पहला या 3 घंटे के बाद में, यानी यहाँ से 9 आया, 20 आया, 44 आया, 69 इधर आया, 87 आया, 104, ठीक है। मुझे लगता है सबके ध्यान में आ गया है कि कैसे लिखा हमने, ऑर्डिनेट ऑफ द ऑफसेट एस कर्व। ओके, दिस ऑफसेट इज आफ्टर 3 आवर्स बिकॉज वी हैव बीन आस्क्ड टू फाइंड आउट द यूनिट हाइड्रोग्राफ ऑफ 3 आवर्स ड्यूरेशन। वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप है फ्रेंड्स, बिकॉज सच टाइप ऑफ द एग्जाम्पल्स अपियर इन एग्जाम, सो यू शुड बी प्रिपेयर्ड फॉर दिस। ये ऑफसेट दिया है और आगे का बहुत सिंपल है, आगे कुछ नहीं, ये 4 माइनस 5, कॉलम नंबर 4 माइनस कॉलम नंबर 5, सो 0 माइनस 0, 9 माइनस 0 9, 20 माइनस 9 11, 44 माइनस 20 24, इन दिस वे ऑल द डिडक्शन इज फाउंड आउट। ओके, सो दिस इज डेल्टा वाई वैल्यू, सो डेल्टा वाई डिवाइडेड बाय वन अप डिवाइडेड बाय आर जीरो, डेल्टा वाई डिवाइडेड बाय आर जीरो इंटू स्मॉल टी जीरो, आर जीरो यानी 1/T0, इसलिए डेल्टा वाई इंटू टी जीरो अपॉन टी जीरो। कैपिटल टी जीरो इज द ड्यूरेशन ऑफ द गिवन रेनफॉल यूनिट हाइड्रोग्राफ, कैपिटल टी जीरो इज द ड्यूरेशन ऑफ द यूनिट हाइड्रोग्राफ विच हैज बीन गिवन, एंड स्मॉल टी जीरो इज द ड्यूरेशन ऑफ द रिक्वायर्ड रेनफॉल यूनिट हाइड्रोग्राफ। So this is capital T zero is 6, and this is 3. Therefore, 6 divided by 3 is equal to 2. So 2 times delta y will be the ordinates of the 3 hours hydrograph required. ठीक है? तो कुछ नहीं, ये सभी इसको 2 से multiply किया, 0, 18, 20, 11 into 2, 24 into 2, 25 वगैरह वगैरह वगैरह, all these 6 into 2, and these are after smoothening. मीन्स यानी इसका यदि ग्राफ हमने प्लॉट किया शायद तो वो ऐसा अनइवन आएगा, तो वो स्मूथ आना चाहिए, इसलिए इसको थोड़ा राउंड अप हमने किया, 0, 18, 23, 47, 49। आपने एग्जाम में नहीं किया तो भी चलेगा, ठीक है, आपने ऑर्डिनेट सब, क्योंकि आप थोड़े प्लॉट करने को आपके पास समय नहीं है ग्राफ शीट के ऊपर में, तो इफ यू वॉन्ट यू कैन राइट डाउन, और इफ यू वॉन्ट यू कैन राइट डाउन द डायरेक्ट दीज वैल्यूज ऑल्सो, That ordinates of a required 3 hours hydrogram. ठीक है, मुझे लगता है कि सबके ध्यान में आ गया है। ये हम फिर से इक्विलिब्रियम वैल्यू वगैरह निकाल सकते हैं, और ये इक्विलिब्रियम वैल्यू हमने निकाला ही था, वो 144 इसकी आई थी, ठीक है। और ये यदि इसका हमने सेंटीमीटर्स में निकाला डेप्थ, इट हैज बीन फाउंड आउट हियर दैट द टोटल समेशन ऑफ ऑल दिस इज 288। We know that how to find out in centimeters, runoff in centimeter is equal to 0.36.
summation of the discharge divided by the catchment area into T. We have been given the catchment area as 311 square kilometer. तो उसको यदि हम निकालते हैं तो ये 1 सेंटीमीटर डेप्थ आती है, वो आप क्रॉस चेक करके करके देख सकते हैं, ठीक है। सो दिस इज द यूज ऑफ द एस कर्व, ठीक है। ये एक और न्यूमेरिकल है, कर्व ऑफ 4 आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ हैज बीन गिवन, यू हैव टू फाइंड आउट द 12 आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ फॉर द सेम कैचमेंट, ठीक है। ये 4 आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ के ऑर्डिनेट्स दिए हैं या वैल्यूज दिए हैं, इस पर से आपको 12 आवर्स निकलना है। ऐसे ही फिर से सेम ही है, ये 4 आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ है, हमें ऑफसेट, हमें एस कर्व पहले बनाना है, तो हमने 4 आवर का ऑफसेट देके फिर से वैल्यूज लिखा, और पहले पहली दो वैल्यू तो ये यहाँ पे 4 आवर्स है तो इसलिए पहला डैश आएगा, और 4 आवर के बाद में ये वैल्यू हमने 0 लिखी पहले, इसके बाद में सेकंड विल बी 20 + 0 = 20, ये 20 को हमने फिर से नीचे लिया तो 80 + 20 = 100, ये 100 को फिर से नीचे लिया, 100 + 130 = 230, 230 को फिर से नीचे लिया, 230 + 150 = 380, ओके। प्लीज अंडरस्टैंड, अनलेस एंड अंटिल यू सॉल्व द न्यूमेरिकल यू कैनॉट गेट द प्रैक्टिस, ठीक है। ये 4 आवर्स है, पिछला 3 आवर्स था, और इसका ये भी डिफरेंट है, 0, 4, 8 ऐसा है, 4-4 घंटे में, पिछला क्या था 0, 3, 6, 9 वगैरह था, इसलिए हमको पहले दो ऑर्डिनेट जो है थर्ड कॉलम के वो उसको डैश करना पड़ा था, यहाँ पे 4 ही घंटा यदि 0, 2 रहता तो पहले 2 हम डैश करते थे, ठीक है, पहले 3 करते थे। तो अभी ये समझ लीजिए, इस पर से एस कर्व के ऑर्डिनेट निकाला, हमें 12 आवर 4 आवर्स पे से 12 आवर चाहिए, तो इसलिए 12 आवर से ऑफसेट हमने दिया, यही ऑर्डिनेट फिर से 12 आवर्स को लिखा। यहाँ यदि आपने ऑब्जर्व किया तो ये लास्ट 40 to 60 आवर्स के लिए ऑल दीज वैल्यूज आर कॉन्स्टेंट, 699, दीज आर द इक्विलिब्रियम वैल्यूज, ये आप इक्विलिब्रियम के फॉर्मूला से भी वर्कआउट कर सकते हैं। अब ये 12 आवर्स का ऑफसेट दिया, इन दोनों का डिफरेंस निकाला, दैट इज द डेल्टा वाई, और ये डेल्टा वाई को मल्टीप्लाइड बाय कैपिटल टी जीरो, कैपिटल टी जीरो इज 4 आवर्स एंड स्मॉल टी जीरो इज 12 आवर्स, सो 4 / 12 यानी इसके 1/3 है ना, 4 × 3 = 12, 1/3 आएगा, तो 1/3 ऑफ ऑल दीज वैल्यूज, 20 / 3, 100 / 3, 230 / 3, 360 / 3, सो इन दिस वे वी कैन फाइंड आउट द वैल्यूज ऑफ द यूनिट हाइड्रोग्राफ दैट वी हैव सीन। अगेन देयर आर न्यूमरस एग्जांपल्स, कल मैंने आपको होमवर्क दिया था, आज भी आप ये होमवर्क ले सकते हैं, आखिरी में समय रहा तो हम फिर से ये भी, यहाँ पे तो बहुत इंटरेस्टिंग है कि ये ऑर्डिनेट्स ऑफ 6 आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ आर गिवन, ओके, दिस इज द एग्जांपल ऑकर्ड इन एग्जाम, ओके, ये 6 आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ के ऑर्डिनेट दिए है, ए स्टॉर्म हैज 3 successive 6 आवर्स इंटरवल एट ए रेनफॉल मैग्नीट्यूड ऑफ 3, 5, and 4 centimeters रिस्पेक्टिवली, एज्यूमिंग फाई इंडेक्स, दिस इज डिफरेंट एग्जाम्पल, इट इज नॉट रिलेटेड टू एस हाइड्रोग्राफ, बट आप इसका स्क्रीन शॉट लेके सॉल्व कर सकते हैं इसको, ठीक है, प्लीज टेक द स्क्रीन शॉट एंड सॉल्व इट। देर आर न्यूमरस एग्जाम्पल्स आई हैव, ये भी आपके इसके लिए ले सकते हैं, ऑब्टेन द ऑर्डिनेट्स फ्रॉम द बेसिन यूजिंग एस कर्व टेक्निक, ठीक है, ये एक न्यूमेरिकल है, 4 आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ के ऑर्डिनेट्स दिए है, कैचमेंट दिया है, और इस पर से आपको 3 आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ, देखिए 4 आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ दिया है, इस पर से आपको 3 आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ है, सो इट इज नॉट इन मल्टीपल एज वेल एज इट इज लेस देन द कैपिटल टी जीरो इज ग्रेटर देन स्मॉल टी जीरो, ठीक है, तो इसमें दोनों आ गए हैं कि इट इज नॉट इन एग्जैक्ट मल्टीपल एज वेल एज इट इज लेस द ड्यूरेशन ऑफ द रेनफॉल यूनिट हाइड्रोग्राफ रिक्वायर्ड टू बी फाउंड आउट इज लेस देन द ड्यूरेशन ऑफ द यूनिट हाइड्रोग्राफ दैट हैज बीन गिवन, ठीक है, आप देख लीजिए, अभी हमारे पास में वी हैव गॉट बिट लेस टाइम, बट आई हैव गॉट द सोल्यूशन, नेक्स्ट टाइम आखिरी पार्ट हम देख लेते हैं, फिर लगे तो समय बचाता, ये न्यूमेरिकल पे आते हैं। लास्ट पार्ट ऑफ दिस यूनिट इज इंस्टेंटेनियस यूनिट हाइड्रोग्राफ, ठीक है, अगेन दिस इज ए फिक्टिशियस कंसेप्ट, ये कोई प्रैक्टिकली
बनाया नहीं जाता है, ये एक वर्चुअल टर्म है, ऐसा समझिए कि जैसे हमने देखा कि यूनिट हाइ एक यूनिट हाइड्रोग्राफ हमारे पास में है, तो वो यूनिट हाइड्रोग्राफ से हम एनी टाइप ऑफ द यूनिट हाइड्रोग्राफ वी कैन प्रोड्यूस फॉर ए पर्टिकुलर कैचमेंट, ओके। बट फॉर दैट पर्पस वी नीड टू फाइंड आउट, वी नीड टू यूज दोज टू अर्लियर मेथड्स, यानी पहले यदि मल्टीपल में है और लार्जर है तो वो पहले मेथड से सॉल्यूशन का देखा, और दूसरा हमने एस हाइड्रोग्राफ देखा कि जिसमें हमने देखा कि एस हाइड्रोग्राफ बनाइए और एस हाइड्रोग्राफ बनाने के बाद में फिर आपको चाहिए वो ड्यूरेशन का यूनिट हाइड्रोग्राफ बनाइए। अल्टीमेट व्हाट इज द आवर एम, ये यूनिट हाइड्रोग्राफ का यूज करके हमें जो रेनफॉल एक्सेस के लिए, जो रेनफॉल इंटेंसिटी के लिए रन ऑफ चाहिए, वो रन ऑफ हम निकाल सके, यानी फ्लड निकाल सकेंगे, और वो फ्लड के लिए हमारा स्ट्रक्चर डिजाइन कर सकेंगे। दैट इज अवर अल्टीमेट गोल। सो देयरफॉर ऑल दिस यूज ऑफ द यूनिट हाइड्रोग्राफ विच इज यूनिवर्सली एक्सेप्टेड, ठीक है, यूनिट हाइड्रोग्राफ ये एक्यूरेट है और इस पर इसका यूज होता है। लेकिन ऐसा देखा गया कि इससे भी आगे हम थोड़ा सा वर्चुअल एक कंसेप्ट है कि ये यूनिट हाइड्रोग्राफ जो है 1 सेंटीमीटर ऑफ द डायरेक्ट रन ऑफ ड्यू टू द रेनफॉल ऑफ सर्टन यूनिट ड्यूरेशन कैपिटल टी जीरो, यदि हमने इसको और कम करते करते गए, इफ वी रिड्यूस दिस टी जीरो बाय द फ्रॉम द ऑब्जर्व्ड रन ऑफ डाटा फ्रॉम सर्टन रेनफॉल टी जीरो, और इस पर से इफ वी ट्राई टू फाइंड आउट द यूनिट हाइड्रोग्राफ, ओके, इफ वी विल ट्राई टू रिड्यूस दिस टी जीरो एज मच एज पॉसिबल, ये टी जीरो को कम कम करते हुए हम जाते हैं, और फिर इसको डिराइव या डेरिवेट करते करते इफ वी टेक दिस यूनिट टी जीरो और ब्रिंग दैट टी जीरो टू जीरो जीरो वैल्यू, देन वॉट एवर यूनिट हाइड्रोग्राफ वी गेट, दैट यूनिट हाइड्रोग्राफ इज कॉल्ड एज ए इंस्टेंटेनियस यूनिट हाइड्रोग्राफ। सो वी हैव द यूनिट फॉर ए पर्टिकुलर कैचमेंट, देयर कैन बी नंबर ऑफ यूनिट हाइड्रोग्राफ्स corresponding to the number of the unit duration T0, ठीक है, और फिर ये जो number of unit hydrographs से हमें यदि run off निकालना है तो we have to use this number of unit hydrographs or we have to construct the number of unit hydrographs every time. So to avoid this laborious work, it has been thought that why not to produce a unit hydrograph which will have a shortest unit duration, और वो unit hydrograph या वो साचा, वो format हम फिर जो चाहे वो rainfall intensity के लिए, rainfall duration के लिए use करेंगे, और वो shortest duration कौन सा है, वो है zero। तो ये zero के लिए जो hydrograph बनेगा उसके लिए हम उसको हम बोलते हैं instantaneous unit। तो if the duration of the rainfall excess becomes infinitesimally small, yani bahut small, the resulting unit hydrograph is called as the instantaneous unit hydrograph. As I have told you, it is a fictitious or virtual, sahi nahi hai ye, ye assumed unit hydrograph hai, kyunki aise hum duration zero duration ke liye rainfall kya aayega ye nahi soch sakte hum, hai na, तो क्योंकि रेनफॉल ऑलवेज ऑकर्स फॉर सर्टेन ड्यूरेशन, सो दीज इंस्टेंटेनियस यूनिट हाइड्रोग्राफ्स आर प्रोड्यूस्ड बाय द अवेलेबल यूनिट हाइड्रोग्राफ ओनली बाय रिड्यूसिंग इट्स ड्यूरेशन। सो इट इज ए फिक्टिशियस कंसेप्चुअल यूनिट हाइड्रोग्राफ विच रिप्रेजेंट द सर्फेस रन ऑफ फ्रॉम द कैचमेंट ड्यू टू एन इंस्टेंटेनियस प्रेसिपिटेशन ऑफ रेनफॉल एक्सेस ऑफ वॉल्यूम 1 सेंटीमीटर। इट इज डेजिग्नेटेड एज यू टी जीरो, इसको कैसा बताते हैं, यूनिट हाइड्रोग्राफ विच हैज गॉट द ड्यूरेशन टी एस जीरो और सिंपली यू टी, ठीक है। बहुत कुछ इसके ऊपर इसके पहले एग्जाम में आया नहीं है, फिर भी जस्ट हमारे सिलेबस में इसको इसलिए इसको हम समझ लेते हैं, इसके ऊपर कोई न्यूमेरिकल भी अभी तक के तो आया नहीं है और शायद नहीं भी आएगा।
So instant can be easily derived from the S-curve of hydrograph obtained from the available unit duration T0. If two S-curves are drawn at a time lag of T0, दो एस कर्व हम मैंने कोई डिफरेंट टाइम लाइक टी जीरो के लिए बनाए लिखे द ऑर्डिनेट ऑफ यूनिट हाइड्रोग्राफ ऑफ टी जीरो वी कैन फाइंड आउट. हमको मालूम है कैसे निकालना है तो वो निकालते गए और गिवन बाय दिस फॉर्मूला. और वो निकालने के बाद में आफ्टर सर्टन डेरिवेशन और डेरिवेटिव उसका जो है वो उसका किया द ऑर्डिनेट ऑफ द इंस्टेंटेनियस यूनिट हाइड्रोग्राफ एट एनी टी टाइम दैट इज दैट टी एस टी अपॉन डी टी. ठीक है, फॉर एवरी टाइम टी जीरो यू के वी कैन फाइंड आउट बाय डिराइविंग ये जो इक्वेशन हमारे को आया है यू टी टी जीरो टी जीरो अपॉन टी जीरो एस टी माइनस एस टी माइनस टी जीरो यानी समेशन हाइड्रोग्राफ के ऑर्डिनेट फॉर द वेरियस कैपिटल टी जीरो एंड स्मॉल टी जीरो. ये जो कोई हमारे पास में डेरिवेशन आएगा इसको यदि हम डेरिवेट इसको यदि डिराइव करते हैं डेरिवेट करते हैं डी डी टी विथ रेफरेंस टू देन वी गेट दिस फॉर्म्यूला दैट ऑर्डिनेट ऑफ ए इंस्टेंटेनियस यूनिट हाइड्रोग्राफ एट एनी टाइम टी इज इक्वल टू कैपिटल टी जीरो दैट इज द ऑर्डिनेट ऑफ द और द ड्यूरेशन ऑफ द यूनिट हाइड्रोग्राफ वी हैव मल्टीप्लाइड बाय स्लोप ऑफ द एस कर्व डिराइव्ड फ्रॉम टी आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ. ठीक है, एस कर्व का जो स्लोप रहेगा वो स्लोप लेके हम ये वैल्यू फॉर द डिफरेंट टाइम इंटरवल टी वी कैन फाइंड आउट. ठीक है, अभी के लिए सिर्फ मुझे लगता है इतना भी ध्यान में आपने रखा इंस्टा डेजिग्नेटेड यूटी सिंगल पिक्ड हाइड्रोग्राफ विथ ए फाइनाइट बेस विड्थ इट हैज द यस इट इज ए यूनिट हाइड्रोग्राफ. ठीक है, तो इसलिए वो सिंगल पिक्ड हाइड्रोग्राफ रहेगा, वो एस कर्व नहीं है. It is a unit hydrograph with a finite base width. It has following properties. These are the that you that discharge is not zero. It is greater than zero will be a or greater than a. Your positive value of t is greater than zero. Ut is equal to zero. T is less than zero, etc., etc. All these things again some theoretical things you can keep. This is the instantaneous unit hydrograph produced. All these are nothing but the theoretical concepts. You may remember only this much part up for your exam. ठीक है, बहुत इसके ऊपर कोई notes वोट्स तो आई नहीं है ज़्यादा इसके पहले मैंने देखा नहीं, लेकिन ये आपके सिलेबस में है तो इसलिए थोड़ा सा हमने क्या है इंस्टेंटेनियस हाइड्रोग्राफ कैसा हम कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं और इसका यूज क्या है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये यदि एक इंस्टेंटेनियस हाइड्रोग्राफ या ऐसा हमने डिराइव किया कंस्ट्रक्ट किया तो इट कैन बी यूज्ड फॉर एनी नंबर ऑफ द रेनफॉल एक्सेसेस फॉर एनी नंबर ऑफ द रेनफॉल ड्यूरेशंस. ओके, इट इज ऑल्सो आई हैव गिवन यू दिस इन योर नोट्स. सो दिस इज ऑल आई वॉन्टेड टू टेल यू. ये एक न्यूमेरिकल है, ये मैंने आपको होमवर्क करके दिया था, ये लगे तो हम एक बार फिर से देख लेते हैं. द ऑर्डिनेट्स ऑफ फोर आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ आर गिवन, द कैचमेंट एरिया इज गिवन ऑर्डिनेट और इसके ऊपर से हमें थ्री आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ बनाना है यूजिंग द एस कर्व. हाँ, एग्जाम में वो देते हैं एस कर्व टेक्निक बोला तो आपको एस कर्व से ही बनाना है. एक आधे बार ऐसा हो सकता है आपको फोर आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ दिया और आपको इन मल्टीपल दे सकते हैं 12 फाइंड दी 12 आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ ऑर्डिनेट. तो आप क्या करेंगे कि वो 4 आवर का है तो वो ऑफसेट देके भी उसका बना सकते हैं मल्टीपल में है तो वो भी एक मेथड है. लेकिन एस कर्व टेक्निक यदि एग्जाम में पूछा तो आपको एस कर्व से ही चुड़ाना है. ठीक है, तो ये इक्विलिब्रियम वैल्यू हमने निकाला क्यू इज इक्वल टू 2.778 क्योंकि एरिया जो है कैचमेंट एरिया ये किलोमीटर स्क्वायर में दिया है ये 208.4 मीटर क्यूब पर सेकंड है. हमने जस्ट हमारा कैलकुलेशन चेक करने के लिए अब ये 4 आवर्स यूनिट हाइड्रोग्राफ है ये आवर्स है 0, 1, 2, 3, 4 कहीं 1 आवर का डिफरेंस है तो उसके बाद में 11, 12, 13, 14, 17, 18, 19, 20, 21 ठीक है 1 आवर इज द डिफरेंस इन द टाइम
of the base of the unit hydrograph. These are the values of the unit hydrograph. S curve हमको बनाना है और this hydrograph is of 4 hours duration. इसलिए 4 घंटे के बाद में हमने offset दिया 4 hours के बाद में. तो इसके कारण ऊपर के जो है 0, 6, 36, 66 ये तीनों के सामने डैश आएंगे चारों के सामने. तो 0 का 0 लिख दिया हमने, 6 का 6 लिख दिया, 36 का 36 लिख दिया, 66 का 66 लिख दिया. ठीक है, ठीक ठीक है, यहां तक के लिख दिया. अभी पहला जो है वो हमने आफ्टर 4 आवर्स दिस 0 वी हैव रिटन हियर. आफ्टर नेक्स्ट 1 आवर दैट इज आफ्टर 4 आवर्स, क्योंकि 4 आवर के ओवरलैप से हम चल रहे हैं, ऑफसेट से चल रहे हैं, ये 6 लिखा, ये 36 लिखा, ये 66 लिखा, ये 91, और फिर से अब वी आर रिपीटिंग द प्रोसेस. 91 प्लस 0 91, 106 प्लस 6 112, 93 प्लस 36 129, एंड 79 प्लस 66 145. ठीक है, तो ये 4 वैल्यूज हमारी आ गई. और ये 91 भी इधर आया था, ये क्योंकि 0 प्लस 91 अब 91 आया. ठीक है, तो ये 4 वैल्यूज हमने ये अप टू 66 लिखा, एंड वी हैव फाउंड आउट दिस 4 वैल्यूज 91, 112, 129 एंड 145. इसके नीचे के कैलकुलेट करते वक्त वैल्यू नहीं है हमारे पास में, इसके भी नीचे के नहीं. अब बाद में क्या किया कि ये जो वैल्यूज है ऑल दिस आफ्टर दिस 4 वैल्यूज 91, 112, 129, 145 अगेन दे आर रिटर्न on the remaining sheets, 191, 112, 145, ठीक है, या ये बीच में 129 भी है, 145, फिर ये 4 values लिखा, 91, 112, 129, 145, इसके नीचे खाली है, फिर horizontal sum करते गए, और ऐसा करते करते हमारे ऐसे ध्यान में आ गया, कि यहाँ आने के बाद में, अब देखिए, we are not getting exactly constant values, 207, 7.5, 208 and 205. So what does this indicate? There is hunting of the S curve. ठीक है, इसके पहले हमने जो निकाला था वो 208.4, ये equilibrium discharge की value थी, तो हम 208.5 तक के पहुंच गए. ठीक है, ये भी value हम S curve की ले सकते हैं. तो all these values. अब हमें क्या चाहिए? From this we want the ordinates of the S curve of we want the ordinates of 3 hours unit hydrograph. तो 3 hour के lagging से, यानी इसके बाद में 3 hour के lagging से यही ordinate हम फिर से लिखेंगे. तो हमने फिर से ये ordinate, after 3 hours we have written the same ordinate, we have found out the difference, that is 0 minus this 66 minus 91 minus 6 85. Okay, this delta y we have found out, and delta y multiplied by capital T0, that is the 4 divided by 3, okay, small T0, and in this way we have found out the ordinates of 3 hours unit hydrograph. Okay, so friends, we have finished the unit number 3 today.